यार एक सिरप का लोग इतना गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, ये तो हमने कभी सोचा भी नहीं था। तो एक सवाल है, आजकल कुछ लोग खांसी का दवा क्यों ढूंढ रहे हैं जब उन्हें खांसी होती ही नहीं है। तो सच बात यह है कि आजकल मार्केट में कुछ ऐसी सॉल्ट की सिरपें मौजूद हैं जिसका प्रयोग लोग सिर्फ नशा करने के लिए कर रहे हैं। तो यार मैं बात कर रहा हूँ सिरप के बारे में जिसका कंपोजिशन है कोडीन फॉस्फेट। ये कोई नॉर्मल सिरप नहीं है, ये प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है जो कि नारकोटिक ड्रग के अंदर आता है। और अगर आप इसे बेचते हुए पकड़े जाते हैं तब तो आपकी खैर नहीं। सबसे डेंजरस बात यह है कि गलत यूज से धीरे धीरे आदत और एडिक्शन हो जाता है, फिर सांस लेने में दिक्कत होती है और दिमाग पर बुरा असर पड़ता है। सो बी अवेयर ऑफ कंज्यूमिंग दिस टाइप ऑफ मेडिसिन।